कभी कभी एक्टिवा ज़्यादा साउंड 40-50 की स्पीड में ज़्यादा चलने के बाद आवाज़ करने लगती है। तो आवाज़ कहाँ से आती है मैं आपको दिखा दूँ। पुराना वाला बेल्ट दो इसको। एक तो पुराना वाला बेल्ट लूज पड़ गया था जी, ये देखो, ये इस पर घिसने के निशान ये आ गए। और आप इस पर भी देख सकते हो, ये देखो इस पर घिसने के निशान हैं। तो ये फेल बेल्ट जब हम स्लोली चलाते हैं तो नहीं आता है, जब स्पीड चलाते तो अपर डपर होता है ये, तब इससे ऊपर नीचे टच होता है और पिकअप प्रॉब्लम भी होती है। दूसरा इसका कारण था वाइब्रेटर, थोड़ा कटा हुआ था रोलर का ये। और उसके बाद जब अपन स्पीड ज़्यादा भगाते हैं तब और ज़्यादा आवाज़ करने लगती है। तो उसका कारण होता है पुली। ये पुली देखो कट चुकी है दोस्तों, ये वाली पुली है, ये कट जाती है। इसमें ये 3 बिट लगे होते हैं छोटे छोटे, ये पिन जो गियर नाइल टाइप के काम करता है, जैसे अपनी 4 स्टॉक बाइक में होता है उसी प्रकार के पिन लगे होते हैं। और इसमें कभी कभी किसी के ये वाले गड्ढे कट जाते हैं। और ये वाले एक्टिवा की जी वाले जो पुली देख रहे हैं तो ये कट चुकी है जी। इस वजह से ऊपर नीचे होने में से पिकअप प्रॉब्लम और ज़्यादा साउंड करती है।